हेलो मिस लवली। लवली जी, मैंने आज आपके लिए बड़े प्यार से एक शायरी बनाया हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ लवली जी ये शायरी स्टेटस आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। आप वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए लवली जी, देर न करते हुए शायरी को स्टार्ट करता हूँ। कि कोई अच्छा लगे तो उससे प्यार मत करना, उनके लिए निंदे अपनी बेकार मत करना। कि कोई अच्छा लगे तो उससे प्यार मत करना, उनके लिए निंदे अपनी बेकार मत करना। 2 दिन तो आएंगे खुशी से मिलने, तीसरे दिन कहेंगे इंतजार मत करना।